हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो ये सैमसंग का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। तो ये कस्टमर का कंप्लेन है कि ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है। जब ये स्पिन में हो या वॉश में हो तो ये ड्रम जो है ना, ये ड्रम बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है। तो उसको अभी चेक कर रहे हैं हम लोग। तो ये ड्रम खोलते, देखिए ऐसे घुमा रहे हैं तो ये अनबैलेंस लग रहा है। इधर साइड देखिएगा आपको तो अंदर साइड दबा हुआ दिख रहा है, और ऊपर साइड देखिएगा तो ऊपर साइड बाहर निकला हुआ रहता है। तो इसके अंदर जो स्पाइडल रहता है ना, वो शायद ख़राब हो गया है। तो अभी हम लोग इसको खोलेंगे। तो ये क्यों ख़राब होता है? क्योंकि ये ज़्यादा वेट कस्टमर दे देते हैं, या सरफ जो सरफ यूज़ करते हैं उस रस्टिस के कारण से स्पाइडल वीक होके टूट जाता है। तो कभी भी ये आप सरफ यूज़ मत कीजिए, लिक्विड यूज़ कीजिए। लिक्विड यूज़ कीजिएगा तो वो ठीक रहेगा। ये वेटेड के कारण लगता है ये टूटा है। तो इसको अभी हम लोग पार्टों पार्ट खोलेंगे और चेक करेंगे क्या खराबी है, स्पाइडल ख़राब है कि बैरिंग ख़राब है कि क्या ख़राब है। तो उसको अभी हम लोग पीछे का 2 स्क्रू है, ये कवर, ऊपर का कवर पहले खोलेंगे। ये कवर खुलेगा, फिर ये पीछे का ये भी कवर खुलेगा। ये स्क्रू खुल गया। अब इसको पीछे की ओर खींचेंगे तो ये लॉक से फंसा हुआ रहता है, तो ये लॉक से हट जाएगा। और ये देखिए ये कवर। और ये कभी भी ये जो स्पाइडल जो ख़राब होता है, कोई कस्टमर होते हैं कि आवाज़ भी कर रहा है फिर भी वो चला रहे, तो उस कारण से फिर ये जो ट्रब है, ये ट्रब भी ख़राब हो जाता है। पीछे साइड ये खिया जाता है, जो अनबैलेंस होके ये चलता है तो ये टब भी खिया जाता है। तो मगर ये टब अभी सही है। इस पैडल को अभी हम लोग चेक करेंगे। ये कवर भी खुल गया। अब पीछे से हम लोग पहले काम स्टार्ट करते हैं पूरा पार्टों पार्ट खोलने का। तो पीछे साइड से बेल्ट को पहले निकालेंगे। ये बेल्ट हो गया। फिर ये मोटर हो गया, ये मोटर को निकालेंगे। ये कनेक्शन पूरा हटाएंगे, ये मोटर वोटर सब हटाएंगे। फिर उसके बाद आगे का हम लोग काम करेंगे। और ये मोटर खोलने के लिए आपको टी रिंच की ज़रूरत पड़ेगा। ये टी रिंच है, 10 नंबर का गोटी लगाया हुआ है। ये देखिए, ये 10 नंबर का गोटी है, तब ये खुलेगा। ये 10 नंबर का गोटी लगाए, इसको मोटर को खोल रहे। ये मोटर का बोल्ट खुल गया है। अब इसका कनेक्शन को हटाते हैं। ये कनेक्शन ये हट गया। अब मोटर को खींचना है। ये मोटर जो है अपनी ओर खींचना है, तो ये मोटर निकल जाए। उनको हटाएंगे। ये कनेक्शन जो है दिया हुआ है, इसको भी हटाएंगे। इसका पूरा जैक को खोल दिए। जैक को खोलने के बाद पूरा ये सेंसर हो गया, ये हीटर हो गया, ये बाहर निकल गया। अब इजी ये मोटर निकल जाएगा बाहर। देखिए इस तरह से मोटर को बाहर निकाल लेना। अब आगे का पार्ट खोलते हैं। ये पैनल खोलेंगे पहले। पीसीबी का जो पैनल है वो खोलेंगे। ये दोनों स्क्रू खुल गया ये पैनल का। अब इसका जो डिश वॉशर का है वो हम लोग खोलना है। ऐसे पुश करके ये निकल जाएगा। इसके अंदर भी 2 स्क्रू रहता है। ये दोनों स्क्रू खुल गया। अब पैनल को खोलते, देखिए लॉक में फंसा रहता है, तो ये खुल गया, लॉक से हट गया। अब इसके अंदर जितना भी वायरिंग है, ये वायरिंग को खोल लेंगे। यहाँ पे वायरिंग वूरिंग खोल दिए। अब ये पैनल को हटा देंगे। ये पैनल का देखिए, ये पैनल खुल गया। तो ये खुल गया डिश वॉशर। अब उसके बाद ये फ्रंट का जो पैनल है, ये बॉडी है, इसको खोलेंगे। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले ये जो गैस्किट है, ये गैस्किट का जो रिंग है वो खोलना होगा हम लोग को। तो कैसे खोलेंगे? ये इसके अंदर स्प्रिंग रहता है, देखिए फंसा के इसको स्प्रिंग ऐसे चारों तरफ ये टानेंगे तो ये स्प्रिंग निकल जाएगा। ये स्प्रिंग निकल गया। अब इसको गैस्किट को लॉक में फंसा हुआ रहता है, ये घाट, ये घाट में फंसा हुआ रहता है। इसको हटाएंगे, गैस्किट हट गया। अब ये फ्रंट पैनल खोलेंगे। तो यहाँ पे दोनों स्क्रू खोल दिए, यहाँ भी ऊपर साइड में, और नीचे साइड में भी 3 स्क्रू रहता है। तो तीनों स्क्रू को भी खोल दिए। देखिए 1 2 3। अब उसके बाद इसको पैनल को जो बॉडी है, ये बॉडी को खींचेंगे तो ये निकल जाएगा। देखिए लॉक में फंसा रहता है तो ये निकल जाएगा। अब इसका जो डोर लॉक है, वो डोर लॉक का जो स्विच है उसको लॉक से हटा, डोर लॉक का स्विच भी हट गया। अब उसके बाद ये पैनल निकल जाएगा। देखिए इस तरह ये पैनल निकल गया, ये बॉडी निकल गया। अब इसको ड्रम को जो बैलेंस करने के लिए जो पत्थर दिया हुआ है, इधर लेफ्ट साइड में, राइट साइड में और ऊपर, ये बैलेंस करने के लिए दिया हुआ रहता है। तो इसको आप खोलेंगे। पत्थर खोलने के लिए हम लोग पास टी रिंच 13 नंबर का ये टी रिंच है, गोटी है, 13 नंबर से ये खुलेगा।
तो ये तीनों बोल्ट जो खुल गया, पत्थर को खींचेंगे तो ये निकल जाएगा। देखिए ये पत्थर निकल गया। इसी तरह ये दोनों को खोलना है। इसका तीनों पत्थर निकल गया। अब इसके साथ नीचे जो है जो ड्रेनेज लाइन का ये रबड़ है, इसको खोलेंगे। जितना भी ड्रम का पार्ट है इसको टाइट करेंगे तो ये खुलेगा, ढीला होगा। यानी इसको हम लोग टाइट कर दिए। अब ये ढीला होके गिर गया है, पानी पूरा जमा हुआ था ये। अब उसके बाद हम लोग जो स्प्रिंग है, ये देखिए ये स्प्रिंग और ये स्प्रिंग, इसको दोनों को ऊपर की ओर करेंगे तो ये लॉक में जो फंसा हुआ रहता है ये लॉक से हट जाएगा, तब ये टब पूरा बाहर निकल जाएगा। ये स्प्रिंग जो है, ये स्प्रिंग निकल गया। ये ड्रम को सामने से ये ड्रम को निकालेंगे। तो ये सामने से निकाल रहे इस तरह निकलेगा। ये ड्रम निकल गया। ये ड्रम निकल गया है। और जो भी आवाज़ कर रहा था तो इसके अंदर है, ये प्रॉब्लम इसके अंदर हो रहा है, टब के अंदर हो रहा है। तो इसको खोलेंगे। तो इसको खोलने के लिए ये पूरा बोल्ट जो दिख रहा है, ये 13-14 को बोल्ट होगा। ये बोल्ट को खोलेंगे, उसके बाद ये निकलेगा। ये जो टब का बोल्ट है, ये बोल्ट ये 10 नंबर का गोटी से खुलेगा। इसी तरह पूरा सारा बोल्ट को खोल देना है। ये सारा बोल्ट खुल गया। अब इसको खींचेंगे तो ये निकल जाएगा ऐसे। ये रिंग को खोलने के लिए रिंग रिंच का ज़रूरत पड़ेगा। ये 16-17 का रिंच है। अब इसको लगाएंगे, ये 17 नंबर लगेगा। अब इसको राइट साइड घुमाना है, ऐसे घुमाना है, तब ये खुलेगा। इसमें बहुत ज़्यादा ताकत की ज़रूरत रहता है, तुरंत ऐसे नहीं खुलेगा। तो ये हम लोग ढीला कर चुके थे, इसलिए इजी से खुल गया ये बोल्ट। रिंग निकल गया ये, और ये बोल्ट। अब देखिए ये ड्रम, ये देखिए ये पूरा ड्रम जो स्पाइडल है ये टूट गया है। इसके कारण ये वाइब्रेट कर रहा है। अभी ये दिख रहा नहीं आपको टूटा हो, अभी खोलेंगे तो ये दिख जाएगा। ये पूरा वीक हो गया है। देखिए कैसे, ये सरफ के कारण ये हुआ। और सरफ तो रस्टिक कर दिए ये स्पाइडल को, फिर लोड ज़्यादा दे दिए। कपड़ा जो धुलाया है वो लोड ज़्यादा दे दी, उसके कारण ये अनबैलेंस होकर ये आवाज़ कर रहा था, वाइब्रेट कर रहा था। ये टूटा हुआ है। वायरिंग तो हम अगर सही है ना होगा, ऐसे नहीं खुलेगा। ऐसे खोलेंगे तो पूरा ये नट टूट जाएगा। तो पहले इसको हीट करेंगे, स्पाइडल को हीट करेंगे, उसके बाद ये खुलेगा। अब स्पाइडल को हम लोग खोल रहे हैं। तो इस तरह हम लोग को स्पाइडल को खोलना है। ये एलपीजी कैन से हीट कर दे रहे। हीट करने के बाद ये फिर इजी जो बोल्ट है वो खुलेगा अच्छा तरीके से। ऐसे खुलिएगा तो नट टूट सकता है, डर रहता है नट टूटने का। तो इस तरह हम लोग को खोलना है। ये देखिए इधर से हीटिंग हो रहा है और इधर से हम खोल रहे बोल्ट को। तो इजी खुल गया ये बोल्ट, ये बोल्ट खुल गया। अब इसको स्पाइडल को निकालते हैं। ये टूटा हुआ था, देखिए ये स्पाइडल टूट गया था, इसके कारण ये पूरा वाइब्रेट कर रहा था। देखिए और नया वाला स्पाइडल यहाँ पे है। ये स्पाइडल लगेगा, इसको लगाएंगे। अभी पहले इसको क्लीन कर लेंगे, उसके बाद लगाएंगे। अब ये ड्रम जो है ये क्लीन हो गया है। देखिए कितना अच्छा क्लीन हो गया है। ये पूरा जो रस्टिक था, गंदगी था, वो क्लीन हो गया है। अब इसमें स्पाइडल लगाएंगे। ये नया वाला स्पाइडल है, इसको ऐसे फिट कर देना। तो ये स्पाइडल लगा दिए। और ये नट भी ये पूरा फुल टाइट होना चाहिए। ये जो बोल्ट है ये पूरा फुल टाइट होना चाहिए। एक बात ध्यान रखिए, कभी भी ये खोलिएगा ड्रम तो ये स्प्रिंग देता है। ये जो स्प्रिंग है ना, ये भुलाना नहीं चाहिए। ये भुला जाएगा तो फिर भी ये वाइब्रेट करेगा। तो इसी तरह इसको स्प्रिंग निकाल के इसी तरह फिट कर देना। और फिट करने से पहले सारा चीज़ में ग्रीस लगाना है। ये ग्रीस जो है ये इसमें ग्रीस लगना चाहिए, इसके अंदर ग्रीस लगना चाहिए वायरिंग का। फिर उसके बाद ये सॉकर जो है ना, ये सॉकर में भी ग्रीस लगना चाहिए। ये दोनों सॉकर में ग्रीस लगना चाहिए। तो ये चीज़ तो हम इम्पोर्टेंट बात आपको बता दिए। अब जैसे हम लोग खोले थे उसी हिसाब से फिट करेंगे, ऐसे नहीं तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा मेरा।
अब ये टब को फिट उट कर दिए। अब इसमें एक और चीज़ ध्यान देना है, जो स्प्रिंग है ये स्प्रिंग लेफ़्ट राइट नहीं होना चाहिए। लेफ़्ट राइट रहेगा तो वो भी वाइब्रेट करेगा, बैलेंस नहीं बना पाएगा। तो ये सही से लगना चाहिए स्प्रिंग में। ये देखिए ये स्प्रिंग हम ऐसे लगा रहे हैं और उधर साइड जो है वो ऐसे लगा है, तो ये चीज़ ध्यान देना है। ये स्प्रिंग हम लोग ऐसे लगा, ये इधर से लगा। अब इसको जाके फिट करते हैं। तो यहाँ देखिए ये लग गया। ये राइट और लेफ्ट में फ़र्क रहता है, तो ये चीज़ परफेक्ट आपको देख के लगाना है। अब नीचे साइड में जो स्प्रिंग है, ये सॉकर है नीचे साइड में, वो लगाएंगे। ये सॉकर, इसको फिट करेंगे। अब जैसे जैसे इसका पार्ट खोले तो उस हिसाब से इसको फिट करते हैं, और फिर लास्ट में अब हम लोग ऑन करके आपको दिखाते हैं कि स्मूथ चल रहा है कि नहीं, आवाज़ है कि नहीं, वाइब्रेट कर रहा है कि नहीं। अब फिट उट करने के बाद अब हम लोग इसको चेक करेंगे। तो ये फिलहाल कपड़ा, इसको स्पिन में हम लोग लगा के चेक करेंगे कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो कपड़ा को डालते हैं, ये कपड़ा डला गया। अब इसको हम लोग चालू करेंगे। ये स्विच दे देते हैं। अब स्पिन में चलाएंगे, पावर ऑन करते हैं। पावर ऑन करने के बाद फिर स्पिन में, ये एरो स्पिन में आके इसको स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्ट करने के बाद फिर ये देखते कितना फुल आरपीएम में चलने देते कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। ये देखिए ये फुल आरपीएम में चल रहा है और एक भी नॉइज़ नहीं है, ना आवाज़ है, डग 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 करने का भी आवाज़ नहीं है। तो ये प्रॉब्लम था, स्पाइडल प्रॉब्लम था। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन टिपिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।